अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सब लोगों के। मेरी तरफ से सब के लिए बहुत सारी दुआएं। आज मैं रेसिपी में बना रही हूँ स्पेशल कड़ी। और वैसे तो माशाल्लाह सब लोग कड़ी बना लेते हैं। सब हर किसी का अपना स्टाइल है कड़ी बनाने का। तो मेरा भी अपना स्टाइल है कड़ी बनाने का। तो रेसिपी शुरू कर लेते हैं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ऑयल को जो है मैंने अच्छी तरह से गर्म कर लिया है और मैं इसके अंदर ऐड करने लगी हूँ ये प्याज। और ये बहुत बारीक भी नहीं है और बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं है, दरमियानी साइज़ में मैंने प्याज जो है चॉप इसके साथ ऐड कर रही हूँ। इसके अंदर लहसुन भी है और अदरक भी है। और मैंने इसको बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, बस लहसुन अदरक की जो खुशबू है वो जब ख़त्म हो जाएगी और प्याज थोड़े से नरम हो जाएंगे तो इसके अंदर मैं ऐड करूँगी 6 चम्मच बेसन के। और उसको मैं जो है बेसन को अच्छी तरह से फ्राई करूँगी इसी मसाले में। अभी मैं इसके अंदर ऐड करने लगी हूँ बेसन। और बेसन के जो है भर के मैंने 6 चम्मच ऐड करूँगी इसमें। 1 किलो जो है मैंने दही ली है और ज़्यादा भी आप ऐड कर सकते हो। वैसे मैंने 6 चम्मच लिए हैं और या शायद 7 हो गए हैं, कोई बात नहीं। अभी मैंने इसको इसकी भुनाई करनी है, ठीक है। और इसकी मैंने जो है अच्छे से भुनाई करनी है। बस बेसन को जो है वो अच्छे से भून जाना चाहिए। बेसन में जो है कच्चापन नहीं होना चाहिए, तो आपकी जो कड़ी है वो फटाफट से तैयार हो जाएगी। सिर्फ इसके कच्चेपन को ख़त्म होना चाहिए तो आपकी कड़ी बहुत अच्छी और बहुत जल्दी तैयार हो जाएगी। ये आप बेसन को देख सकते हो, ये माशाल्लाह बहुत अच्छी इसकी खुशबू आ रही है। अभी ये भुनाई हो रही है इसकी। मैंने इसके अंदर और कुछ भी ऐड नहीं किया सिवाय अदरक लहसुन और प्याज के, मैंने कुछ ऐड नहीं किया। अभी मैं इसकी अच्छी तरह से इसकी भुनाई कर रही हूँ बेसन की, और उस वक्त तक इसको भूनूंगी जब तक इसका कच्चापन ख़त्म ना हो जाए। अभी बेसन जो है वो हमारा अच्छे से भुन चुका है और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी ये भर के हल्दी, ताकि जो कड़ी का कलर है वो अच्छे से आ जाए। तो येलो ही होना चाहिए कड़ी का कलर जो है वो। बस ये अब जो है मैं इसको थोड़ा सा और भूनूंगी और उसके बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी लस्सी। तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ वो मैंने किस तरीके से तैयार की है। अच्छा, मेरे पास है ये जूसर मशीन में लस्सी है। मैंने 1 किलो जो है दही ली है और जूसर मशीन में मैंने ये जग में जो है मैंने 1 किलो दही ली है और उसके अंदर मैंने ऐड किया है नमक और टाटरी। वैसे तो जो है खट्टी थी, दही खट्टी थी, लेकिन मुझे कड़ी जितनी खट्टी दही चाहिए थी, जिसमें मैंने ऐड की है टाटरी आधा चम्मच भर के और नमक। और फिर मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है और अभी मैं इसमें ऐड करने लगी हूँ ये लस्सी। अभी मैं इसके अंदर ये लस्सी ऐड कर रही हूँ और छलनी का इस्तेमाल आपने ज़रूर करना है ताकि जो भी लम्स वगैरह हैं वो निकल जाएं। अभी मैं इसके अंदर और पानी ऐड करूँगी और पानी से ही ये मज़ीद जो है बेहतर हो जाएगी। जो मुझे पानी चाहिए वो मैं इसके अंदर मज़ीद ऐड कर रही हूँ और इसी तरह आपने भी इसी तरह ही करना है। लस्सी को लस्सी में जो कड़ी है उसमें कुछ ऐसा मुंह में नहीं आना चाहिए। बस कड़ी को सादा और खट्टा होना चाहिए और मिर्चों वाला होना चाहिए। अभी आप देख सकते हो मैंने जो है पानी भी ऐड कर दिया। बस थोड़ी देर में, थोड़ी सी देर लगेगी, कड़ी जो है लस्सी जो है गाढ़ी होगी, क्योंकि जो बेसन था उसकी भी मैंने भुनाई अच्छी तरह से कर ली है। बस बेसन का कच्चापन ख़त्म होने के लिए बहुत ज़्यादा इसको ओवर कुक लोग कर लेते हैं, जिसकी वजह से वो उसका टेस्ट जो है वो ख़त्म हो जाता है। तो हमें कड़ी में एक अच्छा सा टेस्ट चाहिए। तो बस ये अभी मैं इसको पकाऊंगी थोड़ी सी देर, जब तक कि इसका अच्छा सा कलर नहीं आ जाता और ये गाढ़ी नहीं हो जाती। अभी मैं ऐड करने लगी हूँ 2 चम्मच भर के जो है लाल मिर्च, क्योंकि कड़ी को जो है तेज़ मिर्चों वाला होना चाहिए और खट्टा होना चाहिए। जब तक आपकी कड़ी में तेज़ मिर्च नहीं होगी, कड़ी आपकी खट्टी नहीं होगी, तो कड़ी में टेस्ट नहीं, बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो मैंने इसके अंदर मिर्च इस्तेमाल की है, थोड़ी ज़्यादा करूँगी ताकि इसका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा हो जाए। बस ये इंशाल्लाह अभी थोड़ी देर तक तैयार हो जाएगी। तो जो पकोड़ों का प्रोसीजर है वो मैं आपको बता देती हूँ कि क्योंकि वो मेन आइटम है कड़ी का। जो मैं पकोड़े बना रही हूँ आप फॉलो कीजिएगा और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह ये रेसिपी जो है दूसरों से बहुत मुख्तलिफ आपको नज़र आएगी और बनेगी भी बहुत ही अच्छी।
अभी जो है पकौड़ों का मैं बैटर तैयार कर रही हूँ, तो अभी आप प्लीज़ फॉलो कीजिएगा मेरी रेसिपी को। मैंने ये लिए आधा किलो आलू लिए हैं, उनको मैंने अच्छी तरह से बॉईल कर लिया है। सबसे पहले मैं जो है आलू ऐड कर रही हूँ। ये गले हुए आलू हैं, कच्चे आलू नहीं ऐड करने आपने, बॉईल कर लेने हैं और उनको फिर उसके बाद जो है ना आपने काट लेना है आलूओं को। अच्छा, आलू मैंने ऐड कर दिए हैं। अभी मैं ऐड करने लगी हूँ बेसन। एक कटोरी भर के जो है मैंने बेसन लिया है, अगर कम हुआ तो मैं और भी ऐड कर सकती हूँ। अभी इसके बाद मैं इसके अंदर ऐड करूँगी प्याज। ये देखें, ये मैंने छोटी छोटी प्याज काटी है ये। और उसके बाद जो है मैं, ये भी पकौड़ों का बहुत मेन आइटम है, ये मैंने चिकन लिया है। चिकन को मैंने धो के उसी के पानी में अच्छी तरह से पका लिया है और उसके बाद मैंने चॉपर मशीन में सब्ज़ मिर्च और चिकन को चॉपर मशीन में डाल के अच्छी तरह से चॉप कर लिया। अगर आपके पास चॉपर मशीन नहीं है तो आप रेशे भी बना सकते हो, लेकिन ये मस्ट है, ज़रूर जाएगा, इसमें ऐड होगा। और अब मैं ऐड करने लगी हूँ टमाटर, वो भी छोटे क्यूब्स की शक्ल में है टमाटर, वो भी ज़रूर जाएंगे। आपके जो पकोड़े हैं उनको बहुत ही लजीज होना चाहिए, क्योंकि ये आप अगर चपाती के साथ खाएंगे तब भी ये आपको बहुत लजीज लगेंगे, और अगर आप बॉयल चावलों के साथ खाएंगे तब भी ये आपको बहुत लजीज लगेंगे। तो ये जो है चीज़ें जो मैं डाल रही हूँ ये पकोड़ों में मस्ट है। अभी मैं सब्ज़ धनिया डाल रही हूँ इसमें। अभी मेरे पास है ज़ीरा और सूखा धनिया भुना हुआ, वो भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। ठीक है, और अभी मैं नमक और लाल मिर्च भी ऐड करूँगी। मेथी भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये है जी मेरे पास मेथी, ये भी मैंने ऐड कर दी है। नमक मैं ऐड कर रही हूँ, आपने हस्बे ज़रूरत ही नमक लेना है, ज़्यादा भी ना हो कम भी ना हो। अभी कड़ी जो है वो माशाल्लाह मेरी अच्छे से तैयार हो रही है कड़ी। लाल मिर्च जो है बस मैं 1 चम्मच ही ऐड करूँगी, इससे ज़्यादा मैं नहीं करूँगी। बैटर जो है हमारा पतला होगा, बैटर को थिक नहीं होना चाहिए। अगर बैटर थिक होगा तो वो सख्त हो जाएंगे पकोड़े। बैटर को पतला होना चाहिए ताकि जो है पकोड़े जो हैं इनकी फुल्कियाँ जो हैं वो फ्लफ़ी सी बने। अभी मैं आपको दिखा देती हूँ, ये जो बैटर है अभी ये तैयार हो चुका है और इसको इसी तरह ही होना चाहिए, पतला सा होना चाहिए। बहुत ज़्यादा थिक नहीं बनाना, बस पतला होना चाहिए ताकि आपके जो पकौड़ियाँ हैं वो जो हैं फ्लफ़ी फ्लफ़ी सी बने, नरम मुलायम सी बने और अच्छी लगें टेस्ट में। बॉयल चावल ज़रूर ट्राई कीजिएगा, उसमें ये बहुत ही अच्छी लगती हैं। और ये कड़ी जो है और चपातियों के साथ भी बहुत अच्छी लगती है। ये देखें जी पकोड़े मेरे तैयार हो चुके हैं, आप देख सकते हैं यही कलर आएगा, इसी तरह ही तैयार होंगे। और मेरी कड़ी भी माशाल्लाह तैयार हो चुकी है, मैं वो भी आपको दिखा देती हूँ। ये आप जी फाइनल लुक देख सकते हो। माशाल्लाह जी मेरी कड़ी बिल्कुल तैयार हो चुकी है और खुशबू भी इसकी माशाल्लाह बहुत अच्छी आ रही है। और मैंने तड़का लगाया, जिस ऑयल के अंदर मैंने पकोड़े जो हैं वो फ्राई किए हैं, वही ऑयल लेके मैंने इसके अंदर ज़ीरा और सिर्फ ज़ीरे का ही मैंने तड़का लगाया। और ये देखें जी फाइनल लुक आ गई है मेरी कड़ी की, और इसके अंदर जो है खटास भी परफेक्ट है, मिर्च भी परफेक्ट है और नमक भी बहुत परफेक्ट है। बहुत ही लजीज और सॉफ्ट किस्म की फुल्कियों के साथ ये तैयार हो चुकी है। दुआ में मुझे याद रखें और कमेंट्स में आपने मुझे ज़रूर बताना है। ये देखें, ये मैं आपको ये चेक करके दिखा देती हूँ इसकी जो फुल्की हैं। और ये देखें ये इतनी सॉफ्ट और इतनी मज़े की बनी है। और ये देखें ये बिल्कुल बहुत नरम और मुलायम सी बनी है और बहुत जल्दी ये तैयार हुई है। कमेंट्स में आपने ज़रूर मुझे बताना है कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। बहुत जल्दी तैयार होने वाली ये कड़ी और बहुत ही लजीज किस्म की कड़ी, और आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।